day before yesterday, we lost a very important figure in the literary world. On 28th of May, Ngugi wa Thiong'o passed away. The literary world is mourning the loss of this towering figure. गुगी वा थियोंगो एक कीनियन नॉवलिस्ट थे, प्ले राइट थे और बहुत बड़े एडवोकेट थे अफ्रीकन लैंग्वेजेस के, डीकोलोनाइजेशन के. 87 years की एज में ही पास्ड अवे इन जॉर्जिया. 1938 में ही वॉज बॉर्न इन कीनिया एंड उन्होंने अपना लिटरेरी जर्नी की शुरुआत एक दूसरे नेम के अंडर की थी, विच वॉज जेम्स गुगी. उनका डेब्यू नॉवल था वीप नॉट चाइल्ड, 1964 का नॉवल था, एंड इट वॉज द फर्स्ट इंग्लिश लैंग्वेज नॉवल विच वॉज ऑथर्ड बाय एन ईस्ट अफ्रीकन, delving into the complexities of colonization and Mau Mau uprising. फिर और वर्क्स इनके आते रहे जैसे कि द रिवर बिटवीन, अ ग्रेन ऑफ व्हीट एट्सेट्रा. एंड वही इन्होंने आइडेंटिटी, रेजिस्टेंस, स्ट्रगल फॉर इंडिपेंडेंस, इन सारी चीज़ों को एक्सप्लोर ये करते रहे अपने वर्क्स में. 1970s में उन्होंने एक बहुत इम्पॉर्टेंट डिसीजन लिया. उन्होंने कहा अब मैं इंग्लिश में नहीं लिखूंगा और अब मैं अपनी नेटिव लैंग्वेज में लिखूंगा, गिकुयू में, एम्फसाइजिंग द इम्पोर्टेंस ऑफ कल्चरल ऑथेंटिसिटी. तो उन्होंने एक प्ले लिखा और प्ले का नाम था नगाहिका नडीडा. इस प्ले की वजह से, इट वॉज को ऑथर्ड बाय हिम, एंड इस प्ले की वजह से उनको इम्प्रिजनमेंट मिली. कोई ट्रायल नहीं हुआ, कुछ नहीं, सीधा इम्प्रिजनमेंट. और आप बिलीव नहीं करोगे, इम्प्रिजनमेंट के टाइम पे इन्होंने एक और वर्क लिखा, डेविल ऑन द क्रॉस. जो प्रिजन में टॉयलेट पेपर इशू होता है ना, उस पे इन्होंने पेन किया इसको. फिर 1982 में exiled, he was exiled and he continued his advocacy even abroad. He started teaching at the University of California, Irvine, और बहुत important works को author किया जैसे कि Decolonizing the Mind, which challenged the dominance of colonial language in African literature. तो जितना भी सेंसरशिप इनको हुआ, एग्जाइल हुआ, पर्सनल हार्डशिप्स इनको मिली, इन सब के बावजूद ही रिमेन्ड अनवेवरिंग इन हिज कमिटमेंट टू कल्चरल लिबरेशन, टू लिंग्विस्टिक डीकोलोनाइजेशन. आई विल कोट गुगी वा थियोंगो. ही सेज द चॉइस ऑफ लैंग्वेज एंड द यूज टू विच लैंग्वेज इज पुट is central to a people's definition of themselves. Rest in power, Ngugi. Your words continue to resonate.